الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال الله تعالى اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة وقال الله تعالى أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض وقال الله تعالى إن الحكم إلا لله وقال الله تعالى ألا له الخلق والأمر وقال الله تعالى وشاورهم في الأمر وقال الله تعالى وأمرهم شورى بينهم وقال الله تعالى وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقال الله تعالى الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم بھائی تحریک جان صاحب خواتین و حضرات تھوڑے سے ناخوشگوار نوٹ کے ساتھ میرے اس پروگرام کا آغاز ہو گیا ہے لیکن بہرحال آپ لوگ اپنے ذہنوں کو جھٹک دے اور موضوع کی طرف آ جائیں میں سب سے پہلے تو جو آئی آر سی آر اے ہے ان کو اور اسلامی نظریاتی کونسل کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھا اقدام کیا ہے اور اس ورک شاپ کا انعقاد کیا دو تین روز کا اس میں میں نے جو تفصیلات پڑھی ہیں یا جو ابھی بیان کی گئی ہیں بہت ہی قابل لوگ انٹلیکچوئل اور دانشور اور محقق حضرات خواتین و حضرات یہاں آئے ہیں اور آپ لوگوں نے ان سے استفادہ کیا ہے تو میں اس کو نیک فال سمجھتا ہوں اور میں شاباش دیتا ہوں خراج تحسین پیش کرتا ہوں دونوں اداروں کو دونوں اداروں کے منتظمین کو میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ میں نہ تو پروفیسر ہوں نہ دانشور ہوں نہ محقق ہوں اور نہ عالم ہوں میں ایک سیاسی ورکر ہوں اور جو یہ خواب دیکھتا ہے کہ اس ملک میں اسلامی نظام نہ پیش ہو جائے میں اگر جماعت اسلامی میں ہوں تو اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے میں اسلام کی نفاذ کی جدوجہد زیادہ بہتر طریقے سے کر سکوں میں سینیٹ آف پاکستان میں بھی اس لیے ہوں میں وہاں نہ مراعات کے لیے ہوں اور نہ دوسرے فیسلٹیز لینے کے لیے بلکہ مجھے جو تنخواہ اور مراعات ملتی ہے اس کا ایک بہت بڑا حصہ میں پارٹی فنڈ میں جمع کراتا ہوں تو میرے یہ جو مشاہدات ہیں یا آپ سے کہہ سکتے ہیں کہ تاثرات ہیں اس کو آپ تحقیق کے نقطۂ نظر سے اور دانش کے نقطۂ نظر سے دیکھنے کے بجائے ایک اسلامی نظام کے ایک کارکن کی مشاہدات اور تجربات اور تاثرات کے تناظر میں دیکھیں یہ تھوڑی سی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں اور چند جو آپ لوگوں کے میں نے ورک شاپس کی موضوعات پڑھے ہیں تو اس تناظر میں میں چند اشاروں میں کچھ باتیں کروں گا اس لیے کہ ایسے موضوعات ہیں کہ اس پہ گھنٹوں بات ہو سکتی بہت اچھے موضوعات جس کو کہتے ہیں کاری آف دا ڈے جو ایک وقت کی ضرورت ہے تو اس پہ گھنٹوں بات ہو سکتی ہے لیکن میں صرف چند اشارے کروں گا اس لیے کہ یہاں پہ آپ لوگ تفصیلی لیکچر سن چکے ہیں قدرت اللہ شہاب کا ایک واقعہ لکھا ہے ایس ایم ظفر نے اپنی کتاب میں جو ان کی بڑی مشہور کتاب ہے اور خود ایس ایم ظفر کہتے ہیں کہ وہ کتاب مجھے بہت عزیز ہے اسلام پاکستان اور پارلیمنٹ وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک ایرانی عیسائی کی میز میں تلویب کا دورہ اس نے کیا اور وہاں پہ وہ میزبان مہمان تھے ایک اسرائیلی پروفیسر تو اس اسرائیلی پروفیسر کے گھر میں بہت سی تصاویر لگی تھی لیڈرشپس کی جس میں سے ایک تصویر قائد اعظم کی تھی تو قدرت اللہ شاہ کہتے ہیں کہ میں نے تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہوئے کہا کہ یہ تصویر آپ نے کیوں لگائی تو کہتے ہیں اس اسرائیلی پروفیسر نے مجھے کہا کہ اس شخص نے اسلام کے نام پر ایک ریاست بنائی اور اگر اسلام اس ریاست میں ناکام ہو گیا تو پھر اسلام نافذ نہیں ہو سکتا اس لیے میں نے اس کی تصویر لگائی ہے تاکہ میں اس ریاست میں اسلام کے نفاذ اور تنفیذ کے اس پروسیس کو دیکھ سکوں
बहरहाल ये कुदरतुल्ला शहाब की वाकया है जो कि एस एम जफर ने वो अपनी किताब के अंदर लिखा है। इस्लाम वो सेट ऑफ रिचुअल्स नहीं है, मरासम आबूदियत का एक मजमुआ सिर्फ नहीं है, डोगमा भी नहीं है। इस्लाम के अंदर कोई ये तसव्वुर नहीं है कि जो पोप का है वो पोप को दो, जो किंग का है वो किंग को दो। यहां कोई चीज ना किंग का है ना पोप का है, यहां सब कुछ अल्लाह उसके रसूल। तो दीन दुनिया की दूरी का कोई तसव्वुर इस्लाम में नहीं है, बल्कि मुस्लिम दानिश्वरों ने तो इस सियासत को जब दीन से मुस्तखनी किया जाए या दीन से जब सियासत को निकाला जाए तो ऐसी सियासत को चंगेजियत की गाली दी है। जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेजियत, चंगेजियत की गाली मुस्लिम दानिश्वरों ने उस सियासत को दी है जो दीन से आजाद हो। तो इस्लाम जो है वो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और कुरान पाक की जो आयात या मुख्तलिफ आयात के जो हिस्से मैंने आप लोगों के सामने तिलावत की अपनी गुफ्तगू के आगाज में, आप सब लोग उलमा हैं, अगर इनका तर्जुमा आपको आता हो तो आपको कुरान जो फ्रेम मुतय्यन करता है हुकूमत का, रियासत का, जमहूरियत का, निज़ाम का, वो तकरीबन तकरीबन इन आयत करीमा में जो कि मैंने तकरीबन 10 आयत करीमा या उसके हिस्से आप लोगों के सामने रखे हैं वो उसके अंदर जो है वो आ गया है। मैं उसकी तफसील में नहीं जाता। मेरे उस्ताद थे मौलाना गौहर रहमान मरहूम माफूर, मैंने वैसे फिजिक्स में एमएससी किया है और मैंने बाकायदा दीनी इल्म हासिल नहीं किया है, लेकिन मैंने दौरे तफसीर जो है वो मौलाना गौहर रहमान साहब से पढ़ा है और मैं बाद अज़ वफ़ात मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह का शागिर्द हूँ, उनकी किताबों को मैंने पढ़ा है और मौलाना गौहर रहमान साहब से मैंने बराह रास्त कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ा है और उनकी किताबों का मतलब किया। तो वो इब्ने मंजूरी अफ्रीकी का बहुत हवाले देते थे। आप लोग जानते हैं मदरसे के लोग हैं कि इब्ने मंजूरी अफ्रीकी कौन है? जी हाँ। तो वो कहा करते थे कि जब किसी चीज को करते थे तो कहते थे इब्ने मंजूरी अफ्रीकी ने फरमाया है, और उनका ये वो था कि वो हर शख्सियत का जब जिक्र करते थे तो उनकी सनी पैदाइश और सनी वफात भी उनको याद होता था, वो ही बताते थे। तो वो कहा करते थे कि इब्ने मंजूरी अफ्रीकी ने सियासत के बारे में कहा है कि सियासत जो है वो सास यसूसु बरवजन काले यकूद मस्तर कसिया, ये वो कहा करते थे। अब जाहिर है मदरसे के लोग इसको जानते हैं, जिसने फिजिक्स में एमएससी किया उसकी ज्यादा समझ में ये बात नहीं आ सकती। और इसकी मानी है इस्लाह करना, निखारना, सवारना, रिफॉर्म करना। ये गंदा तालाब नहीं है, जो कि आजकल कहा जाता है कि सियासत एक गंदा तालाब है, तो नेक आदमी के इसमें क्या काम। तो वो कहते हैं इब्ने मंजूरी अफ्रीकी कहते हैं कि इसका माना है इस्लाह करना, सवारना, निखारना। और अगर आप तो एक इब्तदाई तौर पे जो मुस्लिम मुफक्किरीन हैं उनका पढ़ ले तो सियासत का यही माने जो है वो हमें बताया गया है। फिर मैं आता हूँ थोड़ा सा, मैंने कहा मैं इशारे करूंगा, जाहिर है आप लोग बहुत कुछ सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं, मैं कुछ इशारे करूंगा। यहाँ पे वक्त कम है मेरे साथ। मीसाक-ए-मदीना इंसानी तारीख का पहला तहरीरी दस्तूर है, अब अलवसीका तो सियासिया, और उसने उसमें डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने भी इस्लामी सियासत में, मौलाना गौहर रहमान साहब ने भी, और बहुत से मुस्लिम फकीर ने उसको बहुत तफसील के साथ, मौलाना गौहर रहमान साहब ने 25 आर्टिकल्स की सूरत में उसको मुरतब किया है, जबकि बाज़ मुफक्किरीन ने इसको 53 आर्टिकल्स में इसको पूरा मंजबित किया है, उसको सामने लिया है। मौलाना रहमान साहब ने अपनी मशहूर किताब जो मैं समझता हूँ दरिया दरगुजा है इस्लामी सियासत, उसमें उन्होंने कहा है कि जो मीसाक-ए-मदीना है, इस मीसाक-ए-मदीना की रूह से एक इस्लामी दस्तूर के 4 बुनियादी खसूसियात होनी चाहिए। नंबर 1, उसका आगाज बिस्मिल्लाह से होगा। नंबर 2, उसमें कानून कुरान सुन्नत का होगा। नंबर 3, उसमें कानूनी मसावात हो, सब लोग कानून के नजर में बराबर होंगे। नंबर 4,
उसमें मुश्तरिका दिफा होगा और फितना और फसाद का सदबाब मुश्तरिका तौर पर किया जाए। दिलचस्प बात यह है कि इन चार के रूप से जब आप पाकिस्तान के दस्तूर को देखते हैं तो ये चारों चीजें पाकिस्तान के 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर वो मौजूद है। तो ये एक इस्लामी दस्तूर का मिसाक मदीना जो कि इंसानी तारीख का पहला, वैसे मैं आपको बताऊं दो तीन चीजें आप जरूर पढ़ें, बार बार पढ़ें, एक मिसाक मदीना, दूसरा खुतबा हज्जतुल वदा। खुतबा हज्जतुल वदा 119 नकात पर मुश्तमिल इंसानी तारीख का सबसे कदीम चार्टर है बशरी हुकूक। मैग्ना कार्टा से पहले, फ्रेंच रिवॉल्यूशन से पहले, अमेरिका की बिल ऑफ राइट से पहले और यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स ऑफ द यूनाइटेड नेशन 1948 से पहले, सबसे तभी, सबसे फायदा, सबसे डिटेल, सबसे कदीम चार्टर वो एक किताब है खुतबा हज्जतुल वदा। डॉक्टर निसार अहमद कराची यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर है, उनकी पीएचडी की थीसिस है, कमाल की चीज है, अगर कभी मौका मिला तो उसको पढ़ लीजिए। तो इन चीजों को, ये हमारी बुनियादों को मुतय्यन करता है, इसको आप लोग जो है वो बार बार पढ़ा करें और इस हवाले से होने वाली रिसर्च को जरूर जो है अपनी नजर से गुजारा करें। तो मिसाक मदीना की रूह से ये देखता है, एक इस्लामी रियासत के चार बुनियादी सुतून होते हैं, एक उसमें हाकिमियत आला अल्लाह ताला की होती है, सुप्रीम लॉ उसमें कुरान सुन्नत होता है, उसमें शुराइयत और अहलियत होती है और उसमें इंडिपेंडेंट जुडिशरी होती है। ये खुल्फाए राशिदीन की जो तर्ज हुक्मरानी है, तर्ज हुकूमत है, उससे ये चार बुनियादी सुतून जो हैं वो आते हैं। इसी तरह चार बुनियादी फराइज हैं जिसको फराइज अरबा कहा जाता है और जो आयत तमकीन के अंदर कुरान पाक के अंदर जिक्र किए गए हैं, वो निज़ाम सलात और उसके साथ पूरा निज़ाम इबादत, निज़ाम ज़कात और उसके साथ पूरी निज़ाम इस्लामी माशिया, अमर बिल मारूफ, ऐसी तमाम चीज़ें जो इंसान, फर्द और इज्तिमाईयत और समाज की सेहत, अकीदे और इंफिरादी और इज्तिमाई तौर पर उनके लिए मुफीद हो, वो अमर बिल मारूफ है। और ऐसी तमाम चीज़ें जो फर्द, उसके अकीदे, उसके सेहत और इज्तिमाईयत और समाज और सोसाइटी के लिए ख़राब हो, वो मुनकर बयान। तो इन चीज़ों का जो है रियासती, ये चार बुनियादी एक मदीने की रियासत की आय को, कुरानी रियासत की आय, इस्लामी रियासत की जो है वो बुनियादी जिम्मेदारी होती है। तो ये तो कुछ उसूली चीज़ें हैं। अब अगर आप आए इस्लाम और जमहूरियत की तरफ, देखें बाज़ दानिशवरों ने बहुत अच्छी बात की है कि अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म था कि वो दुनिया से रुखसत हो, और सहाबा को भी इल्म हो गया, खुसूसन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में तो कहा जाता है कि उन्होंने तो कहा कि अल्लाह ताला के पैगंबर की जो नबवी, जो नबूवत के फराइज है वो पूरे हो गए, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम इज़ा जाअ नसरुल्लाहि वल फतह, उसके बाद तो सहाबा को भी पता चल गया और अल्लाह के पैगंबर ने वसीयतें लिखी उम्मत को आखिरी उम्र, जो बड़ी मशहूर हदीस शरीफ है कि मैं तुम्हें दो चीज़ों छोड़ के जा रहा हूँ, तरक फीकुम अमरैन लन तज़िलु मा तमस्सक्तुम बिहिमा, या खुतबा हज्जतुल वदा जिसमें खुद अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया कि हो सकता है आइंदा हमारी यहाँ मुलाकात ना हो जाए, लेकिन वसीयतों के साथ आपने हुकूमत के बारे में कोई वसीयत नहीं कि मेरे बाद कौन होगा, इशारे दिए लेकिन कैटेगोरिकली ब्लैक एंड व्हाइट में, जिस तरह बास चीजों के बारे में अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अल्फाज जो सुने गए वो नमाज और ज़ेर दस्त नौकर, लेकिन हुकूमत के बारे में क्यों? इसको दानिश्वर कहते हैं सकूत हकीमाना, इसमें हिकमत थी इस सकूत के अंदर, वो हिकमत ये थी कि अल्लाह के पैगंबर सल्लम ने कैपेसिटी बिल्डिंग की थी सहाबा, और अल्लाह के पैगंबर सल्लम ने इस पे बुनियादी उसूल दिए जिसमें मशवरा है, जिसमें शुराइयत है, जिसमें अहलियत है, जिसमें तकवा है, लेकिन उसको उम्मत के ऊपर छोड़ा कि वो तहजीबी और तमद्दुनी इर्तिका के तनाजुर में खुद अपनी लिए इसकी शक्ल वज़ा करे, तो इसको कहते हैं सकूत हकीमाना। और सकूत हकीमाना क्या, अगर आप देखें बड़ी दिलचस्प चीजें हैं, अल्लाह के पैगंबर सल्लम ने दरअसल ये जमहूरियत का मैग्ना चार्टर दिया कि आप अपना खुद करें डेमोक्रेसी, खुद करें अपने लिए, उसूल दिए, फ्रेम दिया, वजह किए, लेकिन उसके बाद उनके ऊपर छोड़ दिया कि खुद करें। तो ये दरअसल जमहूरियत का, डेमोक्रेसी का मैग्ना चार्टर है
جو کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ دیکھیں سقیفہ بن سائدہ, یہاں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سقیفہ بن سائدہ کو آپ گولمیز کانفرنس کہتے ہیں, اس کو آپ پولیٹیکل کنونشن کہتے ہیں, اس لیے کہ اس اجتماع کا بنیادی مقصد ہی سیاسی تھا, یعنی خلیفہ کا تقرب. تو وہ ایک پولیٹیکل کنونشن یا گولمیز کانفرنس یا اس وقت کی ایک پارلیمنٹ آپ اس کو قرار دے سکتے ہیں. اور مولانا شبلی نعمانی نے الفاروق میں لکھا ہے کہ تین گروہوں میں صحابہ تقسیم ہو گئے, ایک گروہ انصار کے حق میں, ایک گروہ اہل بیت کے حق میں, ایک گروہ مہاجرین مکہ کے حق میں. گویا یہ تین ایک طرح سے پولیٹیکل ویوز رکھنے کے حوالے سے تین پارٹیاں بن گئی, تین گروپ بن گئے. اور وہاں پہ پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا. فیصلہ کس طرح ہوا آپ کو پتا ہے کہ وہ مشاورت سے ہوا, مشاورت سے ہوا اور میجورٹی سے ہوا. کچھ لوگوں نے آخر وقت تک بیعت نہیں کی, کچھ لوگوں نے کچھ عرصے تک بیعت نہیں کی, جو خاص لوگ تھے, لیکن میجورٹی جو تھی انہوں نے اس وقت بیعت کر لی. اور پھر جب ان کی بیعت ہو گئی, یعنی جو صاحب رائے لوگ تھے یا نمائندے تھے سوسائٹی کے, اس کے بعد بیعت عام, بیعت عام اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق ہوتا ہے. اور اس بیعت عام کو پبلک ووٹنگ کہہ سکتے ہیں, کہ اس زمانے کی پبلک ووٹنگ کی ایک ابتدائی شکل تھی. اب میں آتا ہوں آگے کی طرف. پہلا خطبہ جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دیا وہ بڑا دلچسپ ہے. اس پہ انہوں نے کہا کہ میں آپ جیسا ہی مسلمان ہوں, ایکولز, میں سپر مین نہیں ہوں, سپر ہیومن نہیں ہوں. یہ بڑی دلچسپ بات ہے, میں آپ جیسا ہی ایک مسلمان ہوں. اور خلیفہ جو ہیں جس کو انگریز میں کہتے ہیں دا فرسٹ امام ایکولز, ایک چونکہ ایک انتظامی ایک ضرورت ہوتی ہے تو اس لیے اپنے برابر میں سے ایک بندے کو عادل کیا جاتا ہے, دا فرسٹ امام ایکولز. پھر انہوں نے کہا کہ میں قرآن سنت کے مطابق چلوں گا, اور اگر میں اس کے مطابق نہ چلوں تو آپ لوگوں کا فرض ہے کہ مجھے سینہ کریں. اور کہا جاتا ہے کہ اس دوران ایک صحابی اٹھا اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ اسلام اور قرآن سنت کے مطابق نہیں چلیں گے تو ہم نیزے کی انی سے آپ کو سیدھا کریں گے. اس کو کہتے ہیں حریت, اس کو کہتے ہیں ٹرو ڈیموکریسی, اس کو کہتے ہیں اکاؤنٹیبلٹی, اس کو کہتے ہیں اصولوں کی پاسداری. اس زمانے میں جب قیصر و کسرا کا جب سروں کی مینار تعمیر ہوتے تھے, جو جتنا زیادہ خون خوار تھا, جتنا زیادہ انسانوں کا قاتل ہوتا تھا وہی تخت پہ بیٹھتا تھا, اس میں ایک بندہ یہ کہتا ہے اور آگے سے رائے یہ جواب دیتا ہے کہ ہم آپ کو نیزے کی انی سے سیدھا کریں گے, یہ ناقابل یقین ہے. اس وقت تو ہمیں یہ دنیا نے بڑی تیز, لیکن اس زمانے میں یہ بالکل ناقابل یقین تھا. یہ اسلام کے جو تحفہ ہے انسانیت کے لیے کہ انہوں نے یہ حریت اور آزادی کے زبردست مثال دی. تو یہ جو ہے ایک چیز جو ہے وہ میں آپ لوگوں کے سامنے لانا چاہتا تھا اس کو. پھر آپ دیکھ لیں, میں اس پہ زیادہ باتیں نہیں کروں گا ڈیٹیل سے. اور اسلام اور عسکریت پسندی پہ میں دو تین باتیں کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں یہ جو عسکریت پسندی ہے اس کی جڑیں سیاست میں نہیں ہیں, اس کی جڑیں استعمار کے امت کے اوپر ظلم میں ہیں, اس کی جڑیں استعمار کے وفادار حکمرانوں کی جبریت کے اندر ہے جو امت ہے, کوئی اس کی جڑیں سیاست کے اندر نہیں. اور اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ ایک رد عمل یہ فیت ہوتی ہے, یہ ایک پوزیٹیو پرو ایکٹیو چیز نہیں ہے, یہ ایک ری ایکٹیو چیز ہے, ایک رد عمل کی نفسیات میں ہوتی ہے. مجھے آج میں قبائلی علاقے میں گیا تھا 2005-10 کے دوران, تو وہاں میں نے کسی نے مجھ سے پوچھا, پروگرام ہوا کہ قبائلی علاقے میں, پھر اس کے بعد مجھ سے کسی نے پوچھا کہ خودکش حملوں کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. میں نے کہا تمام علماء کا متفقہ فتویٰ ہے کہ حرام. ایک شخص مجلس میں بیٹھا تھا, اس کی طبیعت بڑی خراب ہوئی, مجھے اس کے چہرے سے پتہ چل گیا کہ میری یہ باتوں کو بہت بری لگی. میں قبائلی علاقے میں تھا, خود بھی تھوڑا سا ڈر گیا. لیکن پروگرام جب ختم ہوا تو انہوں نے مجھے کہا مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے, آپ تھوڑے سے سائڈ پہ ہو جائیں. جب میں ان کے ساتھ سائڈ پہ ہو گیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ خودکش حملے لوگ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں؟ میں نے کہا میرا تو یہ خیال ہے. کہتے ہیں نہیں, میرے خاندان کے پانچ لوگ ڈرون اٹیک میں مرے, شہید ہوئے.
मैं चाहता हूं मैं दोजख में, जिसको पश्त में कहते हैं बारी दोजख की सुख लटकी, मैं अपनी इंतकाम की आग बुझाना चाहता हूं, मैं इस आग को ठंडा करना चाहता हूं। जब 400 ड्रोन हमले होंगे, जब नेटो फोर्सेस और पाकिस्तान आर्मी मुश्तरिका तौर पर वहां से ऑपरेशन लाइन हॉल्ट और यहां से ऑपरेशन शेर दिल, और नाम क्या रखा यार, रिचर द लाइन हॉल्ट, तो उसका रिएक्शन तो यह आएगा उसका। तो ये दरअसल मैं ये बताना चाहता हूं कि असलियत पसंदी जो है ये यहां पे आप उसे कह सकते हैं कि पॉपुलर नैरेटिव नहीं है, ये इंडिजिनस नहीं है, ये प्रोएक्टिव नैरेटिव नहीं है। तारीखी तौर पर ये इस्तेमाल की जरूरत, जब आप फलस्तीन में, जब आप कश्मीर में, जब आप बर्मा में, जब आप बोस्निया में, जब आप मिडिल ईस्ट के अंदर जो जुल्म आप कर रहे हैं, तो ये उसका रद्द अमल है। इसका जो पॉपुलर मुस्लिम नैरेटिव है उसके साथ इसका जो है वो कोई ताल्लुक नहीं है। बल्कि मैं आपको ये बताऊं, सैयद अहमद शहीद, मुझे एक डीआईजी ने डिस्कशन हो रही थी मेरे उनके साथ, उन्होंने कहा कि ये जो सैयद अहमद शहीद था और शाह इस्माइल शहीद थे, ये भी उस जमाने के मौलवी फजलुल्लाह और सूफी मोहम्मद थे। मैंने कहा बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात। मौलवी फजलुल्लाह और सूफी मोहम्मद बेचारे क्या जाने, कौम क्या है, कौमों की इमामत क्या है। आप शाह इस्माइल शहीद की तकवियत इमाम और मनसब इमाम पढ़ो, वो तो एक दरिया है, इलम का एक दरिया है। आप सैयद अहमद शहीद को आप देख लें और आप अंदाजा कर लें, 1826 से 1831 तक उन्होंने खिलाफत अलामे हज नबुवा कायम की, जमहूरी अंदाज से कायम की। हालांकि तारीखी तौर पर मैंने ये रिसर्च करके साबित किया है, 500 लोग आए थे हिंदुस्तान से और 5,500 रुपए थे उनके साथ, और 10 महीने का सफर वो तय करके राजस्थान, सिंध, बलूचिस्तान, कंदहार, जलालाबाद, खैबर एजेंसी, पेशावर और खेश की के अंदर उनका पहला कैंप दरिया के किनारे, अब भी वो मस्जिद आबाद है जहां पहला कैंप सैयद अहमद शहीद ने किया था दरिया के किनारे। तो इसके बावजूद जहां उन्होंने खिलाफत कायम की, लोगों ने उनको माना, तो वो भी जबर के जरिए से नहीं थी, वो भी यहाँ के जो उलमा थे और यहाँ के जो पुख्तून सरबरावदार लोग थे, उनकी इत्तेफाक से उन्होंने खिलाफत अलामे हज नबुवा वो 1826 से 1831 के अंदर जो है वो कायम की। तो ये जो अस्करियत पसंदी है, इसका इस्लाम की सियासत के साथ और सवाद आजम के साथ और मुस्लिम जो पॉपुलर नरेटिव है सियासत का, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक रद्दअमल है जो कि इस्तेमार की जुल्म और जबर और इस्तेमार के जो फिफ्थ कॉलमिस्ट है, जो उनके जो चीफ एजेंट उम्मत के ऊपर मुसल्लत हैं, उनकी नाकिस और गुलामाना शकिसखोरदा पॉलिसियों की वजह से ये एक रद्दअमल के तौर पर सामने आए। अब यहाँ यह है कि पाकिस्तान में जमहूरियत के जरिए से इस्लाम को कैसे नाकिस किया जाए, इसका बहुत आसान तरीका है। देखिए, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये बड़ी ज़बरदस्त डॉक्यूमेंट हमारे पास है, इसमें कुछ कमजोरियाँ हैं जिसके लिए डेमोक्रेटिक अंदाज से इस्लाह की कोशिश होनी चाहिए, खुद मैं भी उसमें लगा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन बहसियत मजमू, एक तो इस पर उलमा का, तमाम मकतब फिक्र के उलमा का, दूसरे तमाम पोलिटिकल पार्टीज का, ये एक ऐसा इमरानी माहिदा है जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के क्याम के बाद अगर कोई अचीवमेंट आप जिस चीज को कह सकते हैं, तो मैं उसको 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को कहूँ। ये हमारे एक अचीवमेंट है कि हम एक ऐसे डॉक्यूमेंट के ऊपर मुत्तफिक हो गए हैं जो बहुत ही जबरदस्त है और जो हमारे मसाइल का हल है। आर्टिकल 2 में स्टेट रिलीजन इस्लाम है, आर्टिकल 2A में करारदाद मकासिद सब्सटेंटिव पार्ट है, बहुत बड़ी बात है। आर्टिकल 30 से 40 तक प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी, ये स्वीडिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए, और आर्टिकल 30 से आर्टिकल 40 तक हिकमत अमली के उसूल आप पढ़ ले, यकीन करें ऐसी बेहतरीन चीज है कि आपको शायद ही दुनिया की किसी दस्तूर में ऐसी काम के 10 आर्टिकल्स मिल जाए। प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी उसमें क्या है, उसमें रिबा का खात्मा, उसमें मसाजिद का क्याम, उसमें मदारिस का क्याम, उसमें अरबी जबान की तरवीज, उसमें कुरान की गलतियों से पाक इशाद, उसमें रिबा का खात्मा, उसमें तालीम का फिरौ, उसमें फ्री एंड एक्सपीडिशियस जस्टिस, उसमें सारी चीजें हैं, उसमें
कपड़ा है, उसमें मकान है, उसमें तालीम है, उसमें छत है, उसमें सारी चीजें, जबरदस्त किस्म का एक वो है। लेकिन उसका मसला यह है कि आर्टिकल 30 में यह कहा गया है कि यह हिकमत अमली के उसूल होंगे और रियासत इस तरफ जाएगी, लेकिन कोई शख्स अदालत में इन 10 आर्टिकल्स के जिमन में हुकूमत को तलब नहीं कर सकता। तो मैंने अब आर्टिकल 30 में शरा पाकिस्तान में तरमीम तजवीज की है कि रियासत पाबंद होगी कि वो मुतय्यन वक्फे के बाद इन 10 आर्टिकल्स 30 से 40 तक क्या ही क्या पेशरफ्त हुई है वो रिपोर्ट देगी पार्लियामेंट और अदालत को, ताकि और नहीं करेगी तो ये उस अकाउंटेबल होगी। तो इसको उसको जिसको कहते हैं उसके दांत निकाल दिए गए हैं आर्टिकल 30 में। आर्टिकल 30 में वो जो दांत हैं, मैंने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जमा की है और वो कंसर्न स्टैंडिंग कमेटी लाइन जस्टिस के भेज दी गई है कि ये दांत इसको हासिल हो जाए और हुकूमत पाबंद हो जाए कि वो प्रिंसिपल्स और पॉलिसी के तहत रियासत क्या इकदाम कर रही है उसका एक रिपोर्ट पार्लियामेंट को और अवाम को दे और रियासत उसकी पाबंद। बहरहाल ये कॉन्स्टिट्यूशन को जो ट्रू लेटर एंड स्पिरिट उसका निफाज ही मतलब ये है कि मसाइल कहां है। और जो कहा जाता है ना कि हमारी रियासत ने कलमा तो पढ़ा है लेकिन अब वो अमल नहीं कर रहा, गुनहगार तो है लेकिन यह है कि वो अब इसको आमादा किया जाए कि वो अमल करें। और आमादगी के लिए यह है कि चेंज ऑफ लीडरशिप और एक देखिए ये जो इस्लाम का निफाज है ये किसी फर्द के जरिए से किसी पार्टी के जरिए से नहीं हो, ये एक पूरी सोसाइटी की कलेक्टिव कॉम्प्रहेंसिव कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के जरिए से होगा, इसके जरिए से होगा। तो इस इंशाल्लाह से अब मैं थोड़ा सा थोड़ी सी बात इस पर मैं कर लेता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट से आजादी कैसे मिलेगी और इस पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करूंगा। एक बहुत बड़ा मसला है ये पाकिस्तान के अंदर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट जो है, इसको आप एस्टेब्लिशमेंट कह रहे हैं, इसको आप खलाई मखलूक कह रहे हैं, जो भी आप कह रहे हैं, यह बहुत बड़ा मसला है। मैंने पार्लियामेंट के अंदर कहा कि अभी जो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे उसके इंग्लैंड के अंदर जिसने स्टीफन हॉकिंग की मैंने वसीयत पढ़ी सेनेट के अंदर कि स्टीफन हॉकिंग ने कहा है कि इस कायनात में कहीं कोई दूसरी मखलूक मौजूद है, उसके आखिर वसीयतों में से थी। और ये मुझे यकीन है कि किस इस कायनात में कोई खलाई मखलूक मौजूद है, लेकिन मैं इंसानों को वसीयत करता हूं कि उस खलाई मखलूक से कोई राबता ना रखे, वो उसमें इंसानियत की खैर। तो मैंने कहा स्टीफन हॉकिंग की मौत पर मैं सियासतदानों को ये वसीयत उनकी याद दिलाता हूं कि खलाई मखलूक तो मौजूद है लेकिन उसे कोई राबता ना रखे, उसमें कोई खैर नहीं है। तो एस्टेब्लिशमेंट इसमें आजादी के लिए चंद इकदाम करने होंगे सियासी जमातों को। देखे एस्टेब्लिशमेंट एक तो इसलिए आती है कि इख्तदार की हिरस होती है, लालच होती है, पावर को एक्सरसाइज करने का जो एक दाहिया होता है, जिबिल्लत है, एक वो है। और वो कहते हैं ना कि ताकत उसको कहती है जो अपने आप को शो करे, अपना इजहार करे। तो ताकत तो है, डंडे की ताकत है, बंदूक की ताकत है, वो फिर अगर प्रॉपर तरीके से उसको काउंटर ना किया जाए तो अपनी ताकत का जो है वो अपना इजहार करेगी। तो एक चीज उनकी वजह तो ये है जिसको बरतानवी जब यहां से जा रहे थे इंडियन ब्रिटिश इंडियन आर्मी, तो उस वक्त जो आखिरी जनरल ग्रेसी थे, गालिबन जनरल ग्रेसी, उसके लिए इस्तेलाह इस्तेमाल करते बोनापार्टिज्म, कि पाकिस्तान में जो फौज है इसके अंदर बोनापार्टिज्म है। बोनापार्टिज्म यह है कि मिलिट्री डिक्टेटर अपने आप को हुक्मरान समझे और उसमें हुक्मरान बनने के जरासीम मौजूद है। मैं जरासीम का लफ्ज दानिस्ता तौर पर इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जरासीम एक मनफी चीज है और उसकी मौजूदगी खतरनाक होती है जिस्म के लिए और कौमी वजूद के लिए। तो बोनापार्टिज्म एक चीज है, बोनापार्टिज्म इस वजह से। दूसरी चीज यह है कि हमारी पॉलिटिकल क्लास जो है उसकी कैपेसिटी नहीं है, वो कमजोर है, कई हवालों से कमजोर है, वो अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं करती। उस कैपेसिटी बिल्डिंग की ना होने की वजह से वैक्यूम पैदा होता है, खला पैदा होता है। और साइंस का उसूल यह है कि खला जहां पैदा होता है तो कोई इधर उधर से कोई ताकत आके उस खला को पुर कर लेता है, खला खला नहीं रहता। तो एक तो यह है कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट या खलाई बोनापार्टिज्म को खत्म करें,
और इंटरवेंशन के ये जो रवायत है इसको खत्म करें, और साथ साथ हमारी अपनी जो सियासी जमातें हैं, पॉलिटिकल क्लास है, वो अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग करें, जैसे कि अभी तुर्की के अंदर हुआ कि जब आप डिलीवर करते हैं परफॉर्मेंस को, परफॉर्मेंस आपकी अच्छी होती है, आप डिलीवरी करते हैं, लोग आपसे मोहब्बत करते हैं, फिर आपके कॉल की जरूरत नहीं होती, बगैर कॉल दिए लोग खुद आपकी दिफा और जमहूरियत की दिफा के लिए आ जाते हैं। तो ये वो चीज है, उसमें मैं चंद चीजें तजवीज करता हूँ, आप लोग इस पर ज्यादा बात कर सकते हैं। फिर एक है इंटरनल डेमोक्रेसी, पोलिटिकल पार्टीज के अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी होती है, हमारी सियासी जमातें फैमिली आउटफिट्स हैं, डीएनए की बुनियाद पे क्यादत मिलती है, डीएनए मेरिट की बुनियाद पे नहीं मिलती। तो जब तक आप डीएनए बेस्ड लीडरशिप का खात्मा नहीं करेंगे और इंटरनल डेमोक्रेसी की तरफ नहीं आएंगे, फील डार्ट जो है तकरीबन गुज़िश्ता 5 साल से इंटरनल डेमोक्रेसी को गेज करता है, और अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी टॉप ऑफ द लिस्ट हर साल है। गुज़िश्ता साल मुझे पता है कि जब उन्होंने अपनी इंटरनल डेमोक्रेसी का किया और कहा कि जमात इस्लामी टॉप ऑफ द लिस्ट है, तो डॉन का अपना एक सोच एक नफ्सियात है, तो डॉन ने उस इदारे में लिखा है कि एज यूजुअल द रिलक्टेंट डेमोक्रेट्स वो टॉप ऑफ द लिस्ट है। लेकिन साथ डॉन ने लिखा था कि पिलडार्ट को ये पूछना चाहिए था, पिलडार्ट को ये गेज नहीं करना चाहिए कि सियासी जमातों में कितनी दाखिली जमहूरियत है, इंटरनल डेमोक्रेसी है, बल्कि पिलडार्ट को ये पूछना चाहिए कि कोई जमहूरियत बाकी रही भी है या नहीं। जो फैमिली के लोग होते हैं, पार्टी के मालिक होते हैं, उनके अंदर भी अगर डेमोक्रेसी हो तो फिर भी कुछ ना कुछ डेमोक्रेसी होती है, उसमें भी डेमोक्रेसी नहीं होती तो इंटरनल डेमोक्रेसी। जब आप इंटरनल डेमोक्रेसी की तरफ आएंगे अब आपका एतमाद आपके ऊपर बढ़ेगा, नंबर एक। दूसरी चीज ये मेरिटोक्रेसी, बॉसिंग नहीं, खुशामद चापलोस ऐसे लोग जो पार्टियों के अंदर आते हैं और बॉसिंग सिस्टम जिसमें होती है कि बस यस सर जी, द बॉस इज ऑलवेज राइट, इसके ऊपर चलने वाले और इख्तलाफी आवाजों को कत्ल करने वाले, तो ये इस तरीके से फिर मेरिटोक्रेसी नहीं होती, फिर मेरिट की बालादस्ती नहीं होती, और उसके नतीजे में जो उसको कह सकते हैं ना कि टैलेंट आगे नहीं आता, वो टैलेंट किल होता है उसके लिए। तो दूसरी चीज है मेरिटोक्रेसी और बॉसिंग सिस्टम को खत्म करना। चौथी चीज जो है वो परफॉर्मेंस डिलीवरी, परफॉर्म करें। जब आप इक्तदार में आए, किसी भी सतह पर इक्तदार में आए, तो आपके पास बहुत कुछ हो, जैसे अभी न्यूजीलैंड की जो वजीर आजम है, खातून वजीर आजम, वो 2.5 मिनट में अपनी पूरी कारकर्दगी बताती है, 2.5 मिनट में वो अपनी पूरी कारकर्दगी ऐसी रवानी के साथ बताती है। आप यूट्यूब के ऊपर चले जाएं, आपको पता चल जाएगा। आपके पास कुछ हो लोगों को बताने के लिए, डिबेट करने के लिए, और लोग माने कि वाकई एक डिफरेंस जो है वो हमने फील किया, तो परफॉर्मेंस डिलीवरी होनी चाहिए। और चौथी चीज जो है वो ट्रांसपेरेंसी, करप्शन का खात्मा। जब तक आप करप्शन के सियासत को पाक नहीं करेंगे, सियासत तो उस वजह से अब वो फिजा भी नहीं है, कुछ लोग प्रोपेगेंडा है, प्रोपेगेंडा इसलिए कि सियासतदान हर वक्त अकाउंटेबल होता है। कोई भी बंदा उठ के, जैसे मैं आपके सामने हूँ, आप मेरी अकाउंटेबिलिटी अभी कर सकते हैं, किस्सा जमीन बरसरी जमीन, मेरे ऊपर एतराजात करते हैं, मेरे ऊपर सवालात करते हैं, मेरे बारे में कोई बात हो तो आप उसको उठाते हैं, और बाकी किसी तबके की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं। सियासतदान की अकाउंटेबिलिटी बहुत ज्यादा है, इसलिए उसकी सारी खराबियां सामने आती है और बाकी किसी तबके की एक भी खराबी सामने नहीं आती। तो ऐसा लगता है कि सारी गंद जो है सियासतदानों में है और बाकी दूध के धुले हुए, हालांकि ऐसा नहीं। तो ट्रांसपेरेंसी, बहरहाल चूंकि ये सियासतदान ही इस मुल्क के हकीकी वारिस है, तो उनको जीरो टॉलरेंस जो है वो करप्शन के हवाले से और ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन हवाले से ये जो है वो रखनी चाहिए। और आखिरी बात मैं ये करूंगा कि पॉलिटिकल पार्टीज को एक चार्टर देना चाहिए चंद चीजों के बारे में, ताकि कंटिन्यूटी हो। चार्टर ऑफ इकोनॉमी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और चार्टर ऑफ एजुकेशन, इन तीन चीजों के ऊपर तमाम सियासी जमातों को मुत्तफिका मुश्तरका दस्तावेज बनानी चाहिए, खास किसी भी पार्टी की हुकूमत हो, ये आदाब वो आगे लेके जाएंगे, ताकि कंटिन्यूटी हो, सबकी इज्जत हो, सबकी परफॉर्मेंस जो है वो हो। तो चार्टर ऑफ इकोनॉमी, डेमोक्रेसी और एजुकेशन पर मुश्तमिल, इन तीन चीजों पर मुश्तमिल एक चार्टर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो है
ये उसको साइन करना चाहिए दोस्त जी। एक बार फिर आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, और असल में ये बहुत ही अच्छी मौजू है, घंटों इस पर बात हो सकती है, लेकिन मैंने कोशिश की है कि एक तालिबे इल्म की हैसियत से चंद बातें आप लोगों के सामने रखूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।